अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की पहली वीडियो में हम आपको शोगरान की खूबसूरती के बारे में बताएंगे, जो मानसेरा शहर से तकरीबन 80 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है, जो सतह समंदर से तकरीबन 7,749 फुट 2,362 मीटर की बुलंदी पर वाक़या है। शोगरान पाकिस्तान में वाक़या एक खूबसूरत और दिलकश सियाती मकाम है। ये अपनी सरसब्ज़ वादियों, घने पेड़ के जंगलात, ठंडी हवा, बादलों के ढके पहाड़ और दिल मोह लेने वाली मनाज़िर की वजह से मशहूर है। पाइन व्यू रेस्टोरेंट शोगरान की एक मशहूर और खूबसूरत जगह है जो कुदरती हुस्न के दरमियान वाक़या है। यहाँ से सरसब्ज़ पहाड़, घने चीड़ के दरख्तों और दिलकश वादियों का शानदार नज़ारा किया जा सकता है। सीदार वुड होटल एंड रिजॉर्ट वादिय शोगरान में वाक़या एक नहायत खूबसूरत और पुरसकून रिजॉर्ट है। ये वादिय हुस्न और जदीद सहूलियत का बेहतरीन इम्तिजाज पेश करता है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और फॉलो करना मत भूलिएगा।